हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं जय के ब्लॉग और मेरे ब्लॉग में मोस्ट वेलकम फ्रेंड्स। आज मैं बना रही हूँ घर के खाना, किचन का वीडियो बना रही हूँ। आज खाना बना रही हूँ, अंडा करी और साग भी बनाऊंगी। एक पानी वाला साग मिलता है वो बनाऊंगी। अंडा करी देखिए मैं कैसे अंडा करी बना रही हूँ और बहुत ही टेस्टी रम्मी और हल्का थोड़ा सा मसाला, प्याज मसाला डाल के मेरे साथ बने फ्रेंड्स। थैंक यू फ्रेंड्स। मेरी वीडियो पर पहले बार आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हम हर तरह की वीडियो डालते रहते हैं तो हमें भी एक मौका दीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स। मैंने पहले तेल में थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल दिए थे, जिसकी वजह कलरफुल हो गया। क्योंकि तेल में डालने से अच्छा होता है, क्योंकि तो फिर हाथ में वो तेल है ना ऊपर आ जाता है ना, हाथ जल जाते हैं। तो देखिए अभी तेल में ही डाल के हल्दी नमक डाल के देखिए, और इधर मैं प्याज और टमाटर हरी मिर्ची रखा काट के, इसको मैं बाद में दूंगी। फिर आप मेरे साथ बने रहिए, देखिए मैं कैसे बनाती हूँ अंडा करी। थैंक यू फ्रेंड्स।
गर्मी के टाइम है, ज़्यादा भुजेंगे नहीं ना, अभी बहुत गर्मी पड़ रहा है दिल्ली में, तो हल्का ही भुजा मैंने। ठंडी मतलब खूब ज़्यादा अच्छे से भुजते। तो मेरा प्याज और लहसुन, उसके साथ मैंने आलू भी भूज लिए, और थोड़ा सा भुज जाए तो मैं टमाटर भी डाल दूँगी। और देखिए मेरा आईडी कैसे बनाती हूँ, और बीन्स भी बनाऊँगी मैं अपने लिए। फ्रेंड्स, इसमें मैं थोड़ा सा धनिया का पाउडर और जीरा पाउडर डाल दिए, और गरम मसाला बिल्कुल नहीं डालूंगी क्योंकि मैंने प्याज लहसुन आलू जा चुके हैं। और बस हो गया मेरा, थोड़ा सा पानी डालूंगी, और उसके बाद आप मेरे से बनिए। देखिए मैं कितना झटपट और जल्दी से बना लेती हूँ अंडा करी। इसके बंदे साथ भी बनाना है फ्रेंड्स। थैंक यू फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, मैंने बताया था ना कोलमी का साग होता है ना, पानी वाला साग होता है, लंबे लंबे पतले पतले पत्ती होता है ना, वो साग बहुत ठंडी में गर्मी में बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो पहले तो नमक और मिर्ची और डाल के मैंने बॉईल किया। अब इसको मैंने थोड़ा सा गल जाए तो इसको मैं छोड़ूंगी, देखिए, और एकदम पक के बिल्कुल अच्छा हो गया। अब इसको छोकूंगी और देखिए सबके बनाने का अलग अलग तरीका होता है। देखिए मैं कैसे बना रही हूँ। थैंक यू फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, थोड़ा सा एक लाल मिर्ची डाला मैंने, क्योंकि लाल मिर्ची सिर्फ स्वाद के लिए डाला। तीखा तो मेरा ऑलरेडी बन चुका है, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची डाला था इसमें, और 2-3 लहसुन की कलियाँ और थोड़ी सी प्याज करके डाल रही हूँ। ज़्यादा नहीं डालूंगी, थोड़ा सा ही साग है, 250 ग्राम साग है, तो इसमें से मैंने इसको डंडल काट के फेंक दिया। तो कितना बचा है मेरा साग, 100 ग्राम बचा, 150 ग्राम बचा है। 150 ग्राम का बनाने के बाद मैंने 50 ग्राम बनाया साग। जो भी है, पर 2 आदमी खाएंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स वॉचिंग माई चैनल। और मेरे पहले बार आए तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।